बरौनी जंक्शन पर खड़ी गंगा सागर एक्सप्रेस ट्रेन से 65 लीटर 500 ml अंग्रेजी शराब हुआ बरामद। की गई अग्रिम कार्रवाई। जीआरपी बरौनी अंचल के द्वारा गठित ALTF 3K टीम द्वारा बरौनी जंक्शन पर एवं ट्रेनों में विशेष चेकिंग अभियान के दौरान गुरुवार को बरौनी जंक्शन पर खड़ी ट्रेन संख्या 13185 गंगा सागर एक्सप्रेस ट्रेन के कोच संख्या S8 में शौचालय के पास लावारिस हालत में रखे अंग्रेजी शराब बरामद किया गया। इस संबंध में जीआरपी बरौनी अंचल निरीक्षक रामप्रबोध यादव ने बताया कि 500 ml का 131 पीस बियर, कुल 65 लीटर 500 ml अंग्रेजी शराब बरामद किया गया। बरामद शराब को अग्रिम कार्रवाई हेतु जीआरपी बरौनी थाना को सुपुर्द किया गया है।